ऑलराइट, सो गाइज आपका फ़ोन की स्पीकर की आवाज़ बहुत कम हो चुका है। तो जब आपने मोबाइल ख़रीदा था तब आवाज़ तो सही चल रहा था, बट उसके बाद आवाज़ कम होने लग गई धीरे धीरे। ऐसी सिचुएशन में आप लोग करते क्या हो, डायरेक्ट फ़ोन लेकर या सर्विस सेंटर चले जाते हो या मोबाइल की दुकान चले जाते हो और तो बोलते हो कि भाई स्पीकर चेंज कर लेते हो, तो वहाँ पे आपका खर्चा चला जाता है। आपको स्पीकर चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। तो मैं आपको इस वीडियो में कुछ ऐसे हिडन सेटिंग बताने जा रहा हूँ, जैसे आपको इनेबल कर लेते हो ना तो आपका स्पीकर इतना तगड़ा चलेगा डीजे की तरह कि क्या बताऊँ। तो उसके लिए आपको वीडियो पूरा एंड तक देखना होगा। हमारे फ़ोन के अंदर ऐसी हिडन सेटिंग होती है ना, जिससे आप इनेबल करके आप वीडियो देखिए या फिर कोई सॉन्ग सुनिए, इतना बेटर वॉइस आएगी ना, क्या बताऊँ गाइस। सो आप जानना चाहते हो तो कौन सी हिडन सेटिंग है, तो उसके लिए वीडियो एंड तक देखना होगा। वीडियो पसंद है तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करना। सो चलते हैं देखते हैं। सो वही ऑलराइट, सो गाइस आपको सिंपली मोबाइल के होम स्क्रीन पे आ जाना है। सिंपली आपको सेटिंग ओपन करनी है। सेटिंग ओपन करने के बाद सिंपली आपको यहाँ पे एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन ढूंढना है। अलग अलग मोबाइल में अलग अलग सेटिंग होती है। आपको कुछ नहीं करना है, नहीं मिले तो यहाँ पे सिंपली सर्च करना कि एक्सेसिबिलिटी कहाँ पे है। ठीक है, तो मैं फटाफट जाते चलते एक्सेसिबिलिटी में। मेरे इसमें स्पेशल फंक्शन में जाना है, देन स्क्रॉल डाउन करूँगा, ये रहा एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन। देन सिंपली इस पर टैप। यहाँ पे गाइज आपको ऑप्शन ढूंढना है मोनो ऑडियो का। मोनो ऑडियो का ऑप्शन ढूंढना है कहाँ पे, ये रहा। मेरे इसमें ऑडियो एडजस्टमेंट में था, तो आपको मोनो ऑडियो आपको कहीं भी ऑप्शन मिले, मोबाइल अलग अलग होता है, तो यहाँ पे सिंपली इसको ऑन कर लेना होता है। क्या गाइज, मतलब जब आप नया मोबाइल लेते हो, जब उससे वॉइस इतनी खास रहती नहीं, ठीक ठाक रहती है, पर अगर इसको आप ऑन कर ले तो आपका स्पीकर की आवाज़ ज़्यादा ही अच्छी आएगी। वीडियो में अगर म्यूज़िक देखोगे तो म्यूज़िक में भी थोड़ा, स्पीकर में थोड़ा अलग ही बदलाव आएगा और अच्छे से साउंड भी अच्छा डीजे जैसा बजेगा। ये तो पहली सेटिंग। अब आपको समझ में आएगा। अब चलते दूसरी सेटिंग की ओर। साउंड एंड वाइब्रेशन में जाना है। यहाँ पे एडजस्ट कर लेना है वॉल्यूम, कॉल का, सबका, रिंग एंड नोटिफिकेशन वॉल्यूम का। देन उसके बाद यहाँ पे दिखा रहा होगा डिफ़ॉल्ट वॉल्यूम बटन कंट्रोल, सिंपली इस पर क्लिक करना। अगर ये गलती से भी रिंग वॉल्यूम पे होगा तो आप प्लीज़ हटा दीजिए। इसको मीडिया वॉल्यूम पे ही रखना हमेशा, जिससे ताकि होता क्या है कि मीडिया वॉल्यूम में रखने के बाद, ताकि मतलब मीडिया के में ही जो मीडिया वॉल्यूम यहाँ पे ऑप्शन दिख रहा होगा सिर्फ उसमें क्लिक करना। रिंग और नोटिफिकेशन करेगा ना तो जो आपकी नोटिफिकेशन आती है ना, हाँ, उससे ज़्यादा ही साउंड में इफेक्ट पड़ता है, जिसके कारण से स्पीकर खराब होने के चांस रहते हैं। ठीक है, आई होप आपको समझ में आया होगा। ठीक है, ये थे कुछ सेटिंग्स जो कि आप इनेबल करने के बाद अपने स्पीकर को अच्छा कर सकते हैं, ना कि कहीं जाने की ज़रूरत नहीं मोबाइल सेंटर या इस पे स्पीकर बदलने की। ये कुछ सेटिंग करके पहले देखो, फिर देन। ये थे कुछ सेटिंग्स। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।